अब मैं आपको दोनों बाइक्स की एक बार साउंड वगैरह है जो मैं आपको सुना देता हूँ। ये है स्टैंडर्ड बाइक का साउंड जो कि आप सुन सकते हैं। ये अभी जो आप साउंड सुन रहे हैं स्टैंडर्ड का है। अब मैं आपको क्लासिक का साउंड है वो आपको बता देता हूँ कि क्लासिक का साउंड किस तरीके से है। ये इस क्लासिक का साउंड है। तो दोनों में जो साउंड वगैरह है वो आपको वेरिएंस पता ही लग चुका होगा कि कितना क्या इसमें चेंजेस वगैरह है।